हेलो फ्रेंड्स एंड फॉलोअर्स, वेलकम टू नॉर्मल टॉक। दिस इज योर निखिल कुमार। तो आज हम लोग बात करेंगे बोइंग 777X के बारे में। बात नहीं, समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो 777X ये एक वाइड बॉडी ट्विन इंजन एयरक्राफ्ट है जो 777 फैमिली से बिलोंग करता है। इसके दो टाइप्स हैं, 777X-800 एंड 777X-900। और इसका जो डेवलपमेंट प्रोग्राम है 2013 नवंबर में स्टार्ट हुआ था ड्यूरिंग द दुबई एयर शो। और इसका जो टोटल प्रोग्राम कॉस्ट था वॉज $50 बिलियन प्लस, जो बहुत ज़्यादा हुआ। इसका जो पर यूनिट प्राइस है वो $442.2 मिलियन, एंड इट इज़ द कॉस्टलीस्ट इसे एयरक्राफ्ट इन दी बोइंग लाइनअप लिविंग बिहाइंड द 747। एयरक्राफ्ट के अभी तक टोटल 9 कस्टमर हैं जो 309 ऑर्डर्स दिए हैं, जिनमें सिंगापुर एयरलाइंस, कतर एयरवेज, एतिहाद, लुफ्तांसा, ब्रिटिश एयरवेज, कैथी पैसिफिक, ऑल निपॉन एयरवेज, एमिरेट्स जो सबसे बड़ा, जो दुनिया का सबसे बड़ा 777 ऑपरेटर है विथ 148 एयरक्राफ्ट इन इट्स फ्लीट, एंड वन इज स्टिल कॉन्फिडेंशियल फॉर गुड रीजन्स, सो कैन से अबाउट दैट। ये एयरक्राफ्ट 20 जून 2019 में पहली बार टैक्सी किया था। 2019 में ही इसको टेक ऑफ करना था, पर इसके कंप्रेसर और इंजन के एक टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण ये 25 जनवरी 2020 सुबह 10 बजे टेक ऑफ किया इन पेनफील्ड, एवरेट, वाशिंगटन DC। भले ये 777 फैमिली से बिलोंग करता है, बट इसका जो इंटीरियर है वो बोइंग 787 ड्रीमलाइनर से इंस्पायर्ड है, जो आपको लग्जरी इंटीरियर विथ लार्ज विंडो, वाइडर कैबिन्स एंड मूड लाइटिंग्स विथ एनहांस आर्किटेक्ट के साथ मिलता है। तो जब हम लोग वाइडर कैबिन्स के बारे में बात कर रहे हैं तो ऑब्वियसली हम लोग को डायमेंशंस के बारे में भी बात करना ही होगा। तो इसका जो लेंथ है 76.7 मीटर है, और इसका जो हाइट है 19.7 मीटर है, और इसका जो विंग स्पैन है 71.8 मीटर है। बट व्हेन द विंग इज़ फोल्डेड इट्स विंग स्पैन बिकम्स 64.8 मीटर। इसका जो फोल्डेबल जो विंग फीचर है ये इसका वन ऑफ द कूल फीचर है, और इसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे कि ऐसा क्यों है और इसका क्या फंक्शन होता है एग्जैक्टली। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं दूसरे टॉपिक के बारे में। तो चलिए इसके स्पेक्स के बारे में बात कर लें या फिर कुछ बड़े नंबर जान लें। इसका जो मैक्सिमम टेक ऑफ वेट है वो है 3,51,334 kg, और इसका जो मैक्सिमम लैंडिंग वेट है वो है 2,66,000। बहुत ज़्यादा हुआ, एंड इट कैन कैरी फ्यूल अप टू 1,97,977 kg, जो इसको 16,000 किलोमीटर का रेंज देता है, और इट कैन फ्लाई एट स्पीड ऑफ 420 नॉटिकल माइल्स। एक मिनट, उड़ेगा कैसे? ऑब्वियसली इंजन। तो चलिए इंजन के बारे में बात करें। जिस एयरक्राफ्ट में 2 GE9X इंजन लगा हुआ है फ्रॉम जनरल इलेक्ट्रिक, और ये इंजन स्पेशल है। ये इंजन 1,34,000 ऑफ पाउंड थ्रस्ट देता है, जो ज़्यादा हुआ। और इसका जो ट्रेडिशनल एयरक्राफ्ट है 777 उसके मुकाबले 30,000 पाउंड ज़्यादा थ्रस्ट, और दिस इज 10% मोर फ्यूल एफिशिएंट कंपेयर टू द ट्रेडिशनल एयरक्राफ्ट। अब इसका जो फ्यूल एफिशिएंसी का कारण दो है, एक बड़ा इंजन और फोल्डेबल विंग, जो मैंने आपको पहले बताया था। तो इसका जो बड़ा इंजन इसलिए कि बड़ा इंजन होगा तो बड़ा फैन ब्लेड्स होगा, बड़ा फैन ब्लेड्स होगा तो ज़्यादा एयर सक करेगा, ज़्यादा एयर सक किया तो ऑब्वियसली ज़्यादा थ्रस्ट मिलेगा। और दूसरा इसका जो फोल्डेबल विंग है उसके कारण, क्योंकि जब विंग ज़्यादा बड़ा होता है दैट गिव्स यू हाई एस्पेक्ट रेशियो, मतलब कम ड्रैग ज़्यादा लिफ्ट। तो ज़्यादा बड़ा होने के कारण इसको लिफ्ट मिलता है और कम ड्रैग मिलता है, जिससे फिर से फ्यूल बचता है। बट इसको फोल्ड इसलिए किया जा रहा है कि का जो ट्रेडिशनल एयरक्राफ्ट है उसका विंग का साइज 64.8 मीटर है, और इस एयरक्राफ्ट के लिए फिर से एयरपोर्ट में नए इसके पार्किंग स्टेशन बनाने पड़ेंगे, जो ऑब्वियसली कोई नहीं चाहता, बिकॉज ऑल दैट विल कॉस्ट मोर। तो इस एयरक्राफ्ट का जो फोल्डेबल विंग है वो बहुत ही कूल फीचर हुआ इसका, बट एवरीथिंग हैज़ इट्स प्रोज एंड कॉन्स। जैसा कि आप सबको ही जानते हैं कि एवरी मूविंग थिंग टेंड टू हैव इश्यूज इन कमिंग टाइम और लेटर ऑन, बट उसमें इश्यूज आएंगे। इसमें फोल्डेबल विंग एक्स्ट्रा है जो कभी ना कभी इशू क्रिएट करेगा। तो ये कि इसका पहला डिसएडवांटेज हुआ, और दूसरा इसमें पायलट के लिए एक्स्ट्रा विंग चेकलिस्ट बन जाता है जो 30 to 40 सेकेंड्स लेगा रनवे पर, यानी कि 30 to 40 सेकेंड्स एक्स्ट्रा टाइम बर्बाद जाएगा उसके ट्रेडिशनल एयरक्राफ्ट के मुकाबले।
और आप लोग सोच रहे होंगे 30 to 40 सेकेंड्स आपके ट्रैवल टाइम को अफेक्ट नहीं करेगा। जी हाँ, आपके ट्रैवल टाइम को अफेक्ट नहीं करेगा, बट एयरपोर्ट के टाइम को ज़रूर अफेक्ट करेगा, क्योंकि दुनिया के कुछ बिजी एयरपोर्ट जैसे कि हेथ्रो और दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट, वहाँ पे हर 45 सेकेंड पे या तो एक फ़्लाइट टेक ऑफ या लैंड करता है। तो दिस इज़ अ सीरियस प्रॉब्लम फॉर दिस बिग एयरपोर्ट्स। और पर इस फोल्डर विंग का कुछ और क्वेश्चंस भी दिमाग में आते हैं कि अगर टेक ऑफ करने के टाइम में विंग एक्सटेंड नहीं हुआ तो क्या करेंगे, तो क्या करा जाएगा, या फिर अगर ये लैंडिंग के बाद वापस से फोल्ड नहीं हुआ तब इसके लिए क्या प्रोसीजर्स होगा। एट द एंड वी गेट अ क्वेश्चन, वाई टू बाय दिस जेट। सो इस क्वेश्चन को समझने के लिए या फिर सॉल्व करने के लिए आपको किसी एयरलाइन का सीईओ बनना पड़ेगा। तो इमेजिन कीजिए आप किसी एयरलाइन के लिए सीईओ है और आपको एक लॉन्ग रेंज के लिए एक अच्छा सा एयरक्राफ्ट चाहिए। तो आप क्या ढूंढेंगे, क्या एक्सपेक्ट करेंगे उस एयरक्राफ्ट से? ऑब्वियसली फ्यूल एफिशिएंसी, पैसेंजर कैपेसिटी या फिर उसका रेंज। तो ये सब 3 चीज़ें आप पॉइंट में रखेंगे और किसी जेट को या किसी मशीन को आप ख़रीदेंगे। तो फिर सेम थिंग इसमें भी है कि अगर आप जब ये जेट खरीदेंगे तो ऑब्वियसली आपको 10% ज़्यादा फ्यूल एफिशिएंसी मिल रहा है और इसका पैसेंजर कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है, विद 426 पैसेंजर कैपेसिटी विद बिजनेस क्लास एंड इकोनॉमी क्लास। और उसके बाद इसका रेंज 16,000 किलोमीटर है। तो ये सब चीज़ तो ऑब्वियसली किसी भी ग्राहक को अट्रैक्ट करेगा, बट बहुत सारे ऐसे मार्केट में हैं एयरक्राफ्ट जो ये सब चीज़ देते हैं, बट विथ मोर मेंटेनेंस कॉस्ट। यानी कि इस एयरक्राफ्ट का मेंटेनेंस कॉस्ट भी बहुत कम है, जो इस एयरक्राफ्ट को ऑब्वियसली टॉप पे रखेगा किसी भी कस्टमर्स को ख़रीदने के लिए, बट इसका प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है, जो बहुत सारे कस्टमर्स का कदम पीछे कर लेते हैं। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। Back from the dead.